आज की इस नए वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं फनी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करना है उसके बारे में बताया हूँ, वो भी कॉपीराइट फ्री। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि वीडियो के लास्ट में ही इसको मैंने बताया है। तो वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। तो चलो चलते हैं वीडियो पे। रोम रोम भाइयों, चलो खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे, देख। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पे क्रोम ऐप से ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको इसमें सर्च करना है माई स्टैंड। यहाँ पास मैंने माई स्टैंड करके सर्च कर दिया है। उसके बाद देख सकते हैं बहुत सारे वेबसाइट आ चुका है और आपको किसी एक वेबसाइट में चले जाना है। मैं इस वाले में चले जाता हूँ। आपको कोई भी इसे में चले जाना है और चला कर देखना है, प्ले करके देखना है साउंड को। मैं एक को देखता हूँ प्ले करके। ये वाला है एक में। और ये है और प्ले करके दिखाता हूँ। अब कैसे इसको डाउनलोड करना है उसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले आपको इस पर क्लिक कर देना है, इस पर क्लिक कर देना है। मैं दूसरे वाले में करके दिखाता हूँ। को थोड़ा बैक करते हैं, इस वाले को करता हूँ। इसमें थोड़ा क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद ये थोड़ा लोड लेगा। अभी देख सकते हैं यहाँ पास आ गया है। मैं इसे प्ले करके यहाँ पास भी दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं प्ले हो चुका है। अब इसको सिंपली डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर लिखा है डाउनलोड MP3, यहाँ पास टैप कर देना है और ये देख सकते हैं ये डाउनलोड होकर यहाँ पास आ चुका है। अब ये चले गया है फाइल में गया है, उसको भी मैं दिखा देता हूँ। यहाँ से हम बैक चले आएंगे। अब वीडियो को फिर से एक बार रिपीट देख लेना, उसके बाद आपको पूरा समझ आ जाएगा कैसे डाउनलोड करना है, कैसे क्या करना है वो। मैं बैक चला जाता हूँ और देखता हूँ मेरे फाइल में सेव हुआ है कि नहीं हुआ है। देख सकते हैं फाइल आ चुका है। आपने देख लिया ये फाइल में डाउनलोड होकर आ चुका है। ऐसे ही आपको कर लेना है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना क्योंकि ऐसा वीडियो बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल और मेहनत करना पड़ता है। तो कर देना दोस्तों बिल्कुल ही।